इस जगह पर जहाज और हवाई जहाज अचानक गायब हो जाते हैं। अटलांटिक महासागर में मौजूद बरमूडा ट्रायंगल को दुनिया की सबसे रहस्यमयी जगह माना जाता है। कई सालों से यहाँ जहाज और विमान बिना किसी निशान के गायब हो चुके हैं। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि आज तक कोई नहीं जान पाया कि ये सब कैसे होता है। कुछ लोग इसे एलियंस का काम मानते हैं, तो कुछ कहते हैं यहाँ अजीब मैग्नेटिक फोर्स है, लेकिन असली सच आज भी रहस्य बना हुआ है। अब सवाल ये है, क्या आप इस जगह से गुजरने की हिम्मत करोगे? यस या नो कमेंट करो।